बैटरी अगर डिस्प्ले मुझे लगता है ठीक है, इसकी बैटरी भी निकल गई है यार। गाड़ी के नीचे आया यार ये, उधर हमें किसी दीदी ने पकड़ाया मोबाइल, वो बोलते गिर गया। मैंने तो अभी देखा वैसे गिरा नीचे, मैं तो उसी टाइम तो आधे पुर्जे ही गायब हो गए। ये तो ना, ये तो कैमरे वाला भी गिर गया इसका। पहले पेट्रोल खत्म हो गया, अब मोबाइल गिर गया यार हो जाएगा ठीक है यार। कोई नहीं यार, इसको फेंक दो। अभी कहाँ से लेके दे यार, अभी मेरे पास पैसे नहीं है इतने। क्या हुआ? अभी बोल रही है लेके दो। ये ठीक हो जाएगा, ये एक दिन में ठीक हो जाएगा, टेंशन नहीं लो यार। निकलिए, बैटरी नहीं डलेगी। इसके ऊपर से गाड़ी गई है ना, इसकी वजह से वो बैटरी थोड़ी सी